Good evening, friends, and welcome to this video. First things first, as usual, so thank you so much for such an overwhelming response to our videos. If you are watching this video for the first time, then I'll request you to please watch the previous videos. We're going to put the links in the description below. So I am assuming that you people have revised everything that we did in the last video. In case if you haven't, then you should not be here. You should be revising the same topic that we've already covered and then come back to here. Another thing, out of context, I want to inform you all that I too have my personal YouTube channel where I try to make funny videos and create some fun. So in case if you would like to watch funny videos from me, then you can subscribe that channel and you can watch my videos. Thank you. So now beginning with the technical things. We've already covered this thing and now in this video we'll be covering this. So are you all ready? Okay, let's start. So this is the master chart of the second topic that we are going to cover today. That's BPA or Business Process Automation. So this will be the meaning in which we'll be covering it very soon. These are the objectives of BPA. Why BPA, or we can also say importance of BPA, right? How to go about BPA, right? Applications that help entity to achieve BPA. This will be the last topic. We will try that we can cover as much as we can. Starting with the first question, that is objectives of BPA. You guys already know the process, I'm assuming. So what you have to do is you have to repeat after me. And as usual, I am requesting you all again to sit alone in the room so that you can yell out the answer and you can speak the answers very well, right? Because until and unless you're not speaking, you won't get benefited out of this videos, right? So what does BPA mean? BPA, right? Business Process Automation. A strategy that is used to optimize and streamline essential business processes using latest technology to automate functions involved in carrying them out. So BPA kya hai? Strategy hai. Jo kya karti hai? Optimize karti hai, streamline karti hai. Kinko? Business processes ko. Kya? Kaise? By using latest technology, taki kya ho sake? Hamare functions automate ho sake. Right? Ye ho gaya? Abhi nahi hua. Abhi hume isko story mein lana hai. Yaar, tum logo ko process nahi aata kya? पहले हम रीड आउट करेंगे, फिर हम स्टोरी बनाएंगे, फिर हम स्टोरी को याद कर लेंगे. स्टोरी तो ऑटोमेटिकली वैसे याद हो ही जाती है. एंड देन हम उसको दोबारा से रिवाइज करेंगे. सिंपल. सो अब हम इसकी स्टोरी सुनते हैं. सो अच्छा, फॉर द टाइम बीइंग आप इस आंसर के लिए मान लो कि बीपीए हमारा क्या है? गर्लफ्रेंड. लाइक नॉट मेरी गर्लफ्रेंड या फिर नॉट आपकी गर्लफ्रेंड, बस किसी की गर्लफ्रेंड. सो इस क्वेश्चन के लिए हमें मान लेते हैं कि ये बीपीए जो है ये दीपिका है और ये रणवीर की क्या है? गर्लफ्रेंड. रणवीर और दीपिका गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड ना, आपको पता होना चाहिए. अच्छा, ये स्टूडेंट्स बॉलीवुड न्यूज़ नहीं देखते क्या? कोई बात नहीं, मैं बता रही हूँ आपको, रणवीर और दीपिका गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है. ठीक है, सो ये हमारी दीपिका दीदी आ गई हैं. ठीक है, अब दीपिका दीदी को हम लोग तो गर्लफ्रेंड की नज़र से नहीं देख सकते ना. तो हम हमारा पर्पज़ क्या है? हमारा पर्पज़ है क्वेश्चन याद करना. ठीक है, तो हम उनको स्ट्रैटेजी की नज़र से देखेंगे. तो दीपिका क्या है? एक स्ट्रैटेजी है. यानी एक गर्लफ्रेंड क्या होती है? एक स्ट्रैटेजी होती है. गर्लफ्रेंड को गर्लफ्रेंड की नज़र से नहीं, आंसर की नज़र से देखना है हमें. गर्लफ्रेंड क्या है? स्ट्रैटेजी. अच्छा सब, रणवीर दीपिका आपको पता नहीं है तो मैं आपको फिर से इन्फॉर्म कर देती हूँ. जब से मतलब ऐसा कहा जाता है कि रणवीर दीपिका साथ साथ आए हैं, तो वैसे रणवीर की लाइफ थोड़ी अच्छी सी हो गई है. अच्छा, तो रीजंस जान लेते हैं अच्छी क्यों हो गई. रीजंस पता होने चाहिए हमें. सो दीपिका ने क्या करा? ऑप्टिमाइज करा. ठीक है, दीपिका एक ऐसी स्ट्रैटेजी है जिसने ऑप्टिमाइज करा और स्ट्रीमलाइन करा. किनको? रणवीर के बिजनेस प्रोसेसेस को. इससे क्या हुआ? मतलब बिजनेस प्रोसेस को करा तो सक्सेस आएगी ना. तो लेकिन उन्होंने यूज़ क्या करी थी? लेटेस्ट टेक्नोलॉजी. ठीक है, इससे हुआ क्या था? उनके फंक्शंस ऑटोमेट हो गए थे. ठीक है, याद हुआ? तो स्ट्रैटेजी दैट इज यूज्ड टू ऑप्टिमाइज एंड स्ट्रीमलाइन द बिजनेस प्रोसेसेस बाय यूजिंग द लेटेस्ट टेक्नोलॉजी
एंड ऑटोमेट द फंक्शंस या फिर बिजनेस फंक्शंस, जो भी बोलना है आपको, ठीक है। तो ये बिल्कुल हमारा एक प्रोसेस की तरह, आप देख रहे हो यहाँ पे ऐसे एरो लगी हुई है एंड देन ऐसे, ठीक है। सो दिस इज जस्ट लाइक अ प्रोसेस। अब आपको क्या करना है, आईज क्लोज करनी है एंड कहानी को रिकॉल करना है। अच्छा, आईज क्लोज करने में चीटिंग लग रहा है आपको, आप अगर आपको चीटिंग लग रहा है तो आप अपने स्क्रीन पे, मोबाइल का स्क्रीन या फिर अपना लैपटॉप का स्क्रीन जो भी है, मैकबुक या फिर जो भी आपके पास है, उसके ऊपर हाथ रख लो और अब आप उसको रिकॉल करो कहानी को। तो क्या था, स्ट्रैटेजी थी। स्ट्रैटेजी क्या करती है, ऑप्टिमाइज करती है, स्ट्रीमलाइन करती है किसको, बिजनेस प्रोसेसेस को। और क्या यूज़ करके करती है, टेक्नोलॉजी यूज़ करके। इससे क्या होते हैं, फंक्शंस ऑटोमेट हो जाते हैं, सिंपल, याद हो गया बिल्कुल एकदम, ठीक है ना। कभी भी कोई भी आपसे बीबे का मतलब पूछे, आपने एकदम बता देना है उसको, ठीक है। अब इसका हमें मेमोरी लिंक आपको याद होना चाहिए, हर क्वेश्चन का हमारे मेमोरी लिंक बिल्कुल हमें याद करके चलना है, ठीक है। तो इसका मेमोरी लिंक है, रणवीर सिंह को बीबीए का मतलब पता है, ठीक है। रणवीर सिंह से हमें याद आ जाएगा कि रणवीर की बीबीए, देखो रणवीर सिंह से हमें याद आ जाएगा बीबीए वाला। बीबीए क्या होती है, गर्लफ्रेंड होती है। रणवीर की गर्लफ्रेंड कौन है, दीपिका। दीपिका से हमें याद आ जाएगा कि हमारा दीपिका क्या है, एक स्ट्रैटेजी है। स्ट्रैटेजी है जो क्या करती है, ऑप्टिमाइज करती है, स्ट्रीमलाइन करती है, क्या बिजनेस प्रोसेस। अब तो याद हो गया ना, मुझे भी याद हो गया, तुम्हें याद करने बल्कि मुझे भी याद। सम ऑफ द फ्रेंड्स लाइक दे वर टेलिंग लास्ट वीडियो में कि हमें नॉलेज होना ज़रूरी है, ये है वो है। सो आई टोटली अग्री यार, नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। दीज वीडियोज आर कॉम्प्लीमेंट्री वीडियोज, दीज आर नॉट रिप्लेसमेंट्स ऑफ नॉलेज। आई मीन ये तो इसलिए है कि हम आपको अच्छे से याद करना सिखाएं, ठीक है। अब मतलब आई शुड नॉट से दिस, बट जब हम एवर एप्पल पढ़ रहे थे बचपन में, तो हमें एप्पल का मतलब नहीं पता होता था ना, हमें बस पता होता था हमें कि ये एक चीज़ है, ये खाने की होती है एप्पल, एवर एप्पल। आई थिंक हमने वो क्रैम ही किया था, हम उसके लॉजिक्स में नहीं गए थे कि एप्पल बना कैसे है, एप्पल को किसने बनाया, एप्पल कौन से पेड़ पर लगता है। हम इतना डीपली नहीं गए थे किसी भी लॉजिक में, हमने उसको क्रैम ही करा था। एंड मोस्ट ऑफ द थिंग्स वी हैव टू क्रैम, आई मीन कोई उसके पीछे, आई डोंट थिंक देयर शुड बी सेकंड थॉट्स इन दिस केस इफ वी आर क्रैमिंग अप समथिंग, और इसमें कोई बुराई नहीं है। अंटिल एंड अनलेस आप बिल्कुल ही नॉलेज को इग्नोर कर रहे हो, तब थोड़े इश्यूज हो सकते हैं, बट आप नॉलेज भी लो एंड देन क्रैम अप भी करो, देयर शुड बी अ बैलेंस बिटवीन द टू, ठीक है। रणवीर सिंह को बीबीए का मतलब पता, अरे रणवीर सिंह को क्या पता है, बीबीए का मतलब तो हमें पता है, हमें है ना, अब तो याद हो गया, चले आगे। चलो अब हमारा सेकंड क्वेश्चन आ जाता है अभी, आई मीन लाइक ये फर्स्ट पार्ट है, हमने पहले बीबीए का मतलब देख लिया, अब हमने चार पार्ट देखे थे ना अभी उस चार्ट के, ठीक है। तो ये चार फोर्थ में से, फोर पार्ट में से ये फर्स्ट पार्ट है, ऑब्जेक्टिव्स ऑफ बीबीए। तो अभी आपको दोबारा से रिपीट करना है, बोल बोल के पढ़ना है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव्स ऑफ बीबीए, फर्स्ट कॉन्फिडेंशियलिटी, सेकेंड इंटेग्रिटी, थर्ड अवेलेबिलिटी, फोर्थ टाइमलीनेस, ठीक है। अब हम चलते हैं इसकी स्टोरी पे, क्यूट सी स्टोरी, ठीक है। अच्छा, मैंने आपको बीबीए का मतलब क्या बोला था, गर्लफ्रेंड, गर्लफ्रेंड होता है, चलो ठीक है। अब एक बात बताओ, अगर गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड साथ रहते हैं तो वो सबसे पहले तो क्या चाहते हैं, थोड़ा सोच लो फिर मैं बता दूंगी, फिर पॉज करके सोच लो फिर सुन लेना। तो सबसे पहले तो वो ये चाहते हैं कि भाई ये किसी को पता ना लगे हमारे रिलेशनशिप के बारे में, है कि नहीं। आपने भी ऐसे फ्रेंड्स देखे होंगे जिनका रिलेशनशिप होता है वो बताते नहीं और डिस्क्लोज नहीं करते किसी को आसानी से, अनटिल एंड अनलेस कुछ लोग होते हैं जो ज़्यादा ही शो ऑफ करते हैं, बाकी सब जो नॉर्मल लोग जो हैं वो थोड़ा रिजर्व रहते हैं अपने रिलेशनशिप को लेकर, ठीक है। आपको ऐसे लग रहा होगा कि पूजा तो रिलेशनशिप काउंसिलर है, भैया नहीं, आई जस्ट वॉन्ट कि आप लोगों को आंसर्स अच्छे से याद हो जाए, दैट्स इट, ठीक है। एंड वी कैन, आई कैन डू एवरी वियर्ड थिंग दैट आई कैन टू मेक यू पीपल लर्न द आंसर्स। फर्स्ट इज कॉन्फिडेंशियल, यानी वो बहुत छुप छुप के रहते हैं, ठीक है। दूसरा क्या होता है, अब गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड जब होते हैं तो उसमें, मतलब जैसे दीपिका और रणवीर को ही देख लो, तो आपस में वो ट्रस्ट बना के रहते हैं, मतलब ये जैसे वो कहते हैं ना झूठी कसम खा ली और ये वो, बहुत बहुत सारी चीज़ें होती हैं, मैं क्या बताऊँ, मतलब इस चीज़ में मेरा एक्सपीरियंस तो नहीं है, बट क्योंकि मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स कहाँ उनको टाइम रहता है गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बनाने का, दे आर ऑल इनग्रोस्ड इन द स्टडीज़, बट फिर भी हमारे कुछ फ्रेंड्स वगैरह हमें दिख जाते हैं, ठीक है। सो सेकेंड है हमारा इंटेग्रिटी, कि वो ट्रस्ट बना के रखते हैं आपस में। थर्ड, वो दोनों एक दूसरे के लिए 24/7 अवेलेबल होते हैं, कोई प्रॉब्लम हो, कोई खुशी हो, कोई गम बांटना हो, दे आर लाइक मेड फॉर ईच अदर, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड ना कुछ समय के लिए
चाहे सीरियस हो चाहे ना हो, बट कुछ समय के लिए 24/7 अवेलेबल होते हैं। फिर टाइमलीनेस, वो टाइम पे मिलते हैं एक दूसरे से, मतलब बहुत ज़्यादा टाइम पे मिलना सिखा देते हैं उनको। ठीक है, तो हमारा हो गया याद आंसर कॉन्फिडेंशियलिटी, इंटेग्रिटी, अवेलेबिलिटी एंड टाइमलीनेस। बहुत ही छोटी सी स्टोरी थी, कोई लॉजिक नहीं था इसमें, बस ये एक गर्लफ्रेंड, क्योंकि हमने बीबीए वर्ड को गर्लफ्रेंड का मतलब दिया, इसीलिए अब आगे के 300 जो क्वेश्चन है वो गर्लफ्रेंड्स पे ही डिपेंडेंट रहेंगे। ठीक है, तो अभी हमारा हो गया, अब आपको आइस क्लोज करनी है, आंसर्स को रिपीट करना है। आइस क्लोज करे बिना आगे चलोगे तो बहुत बुरा होगा, गलत बात हो जाएगी एकदम। तो इसको स्टोरी को रिकॉल करे बिना, स्टोरी को लिखे बिना जो आगे चलेगा उसको कोई फायदा नहीं होगा। मत देखो वीडियो, अभी बंद कर दो, अभी ये अभी बंद कर दो। ठीक है, तो अब हम मैं अज्यूम कर रही हूँ कि आपने रिकॉल कर लिया होगा, और अब मैं आपको इसका मेमोरी लिंक बता देती हूँ। लड़कों का ऑब्जेक्टिव होता है बीपीए को पाना, बीपीए कौन है, गर्लफ्रेंड, और लड़के कौन है, लड़के तो लड़के ही हैं, मतलब लड़कों का ऑब्जेक्टिव। तो ऑब्जेक्टिव क्या था हमारा, ऑब्जेक्टिव ऑफ बीपीए, हमें याद आ जाएगा बीपीए क्या है, हमारी गर्लफ्रेंड है। ऑब्जेक्टिव लड़कों का ऑब्जेक्टिव से याद आ जाएगा। अच्छा, वो दोनों क्या करते हैं, कॉन्फिडेंशियल रहते हैं। अच्छा, फिर वो क्या करते हैं, वो एक दूसरे से इंटेग्रिटी बना के रखते हैं, फिर एक दूसरे के लिए 24/7 अवेलेबल रहते हैं, और टाइम पे मिलते हैं, टाइमलीनेस। ठीक है, हो गया, डन। सो क्लैप फॉर योरसेल्फ इन केस यू डन इट एंड यू रिवाइज इट एंड यू वर एबल टू रिकॉल द स्टोरी। क्लैप फॉर योरसेल्फ। Thank you.